भारत में एक बार फिर बर्ड फ्लू ने चिंता बढ़ा दी है। विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन के अनुसार केरल राज्य में H5N1 बर्ड फ्लू के 11 मामले सामने आए हैं। ये संक्रमण पोल्ट्री फार्मों में पाया गया, जहां 54,000 से अधिक पक्षियों की मौत हो चुकी है, जिनमें ज्यादातर बतखें शामिल हैं। संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए प्रशासन ने 30,000 से ज्यादा पक्षियों को एहतियातन नष्ट किया है। ये भारत में मई के बाद पहली बार पोल्ट्री फार्मों में बर्ड फ्लू की पुष्टि है। फिलहाल इंसानों में संक्रमण का कोई मामला सामने नहीं आया है, लेकिन प्रशासन हाई अलर्ट पर है और निगरानी तेज कर दी गई है। स्थिति पर लगातार नजर रखी जा रही है। अपडेट्स के लिए जुड़े रहें